मॉस्किटो नया बैट है। इसमें एक ही प्रॉब्लम है, चार्ज नहीं हो रहा था। तो मैंने इसको ओपन किया, देखा जिसकी इंडिकेटर ख़राब है, चार्ज हो रहा था मगर शो नहीं कर रहा था। तो इंडिकेटर को चेंज करेंगे तो ठीक हो जाएगा। ये देखिए इंडिकेटर से पिन कनेक्शन टूटा हुआ है, इसको ठीक करेंगे, फिर लगा के सेट करके चेक करेंगे चार्ज हो रहा है कि नहीं। ये देखिए चेक कर रहे हैं, स्विच ऑन कर रहे हैं, ये देखो चार्ज हो रहा है, इंडिकेटर दे रहा है। ऑफ करेंगे तो ऑफ हो जाएगा, ठीक होएगा। अब फिटिंग करके कस्टमर को दे देंगे।